हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल हुदा टेक्निकल पर। तो उम्मीद करता हूँ सब लोग बढ़िया से होंगे। तो साथियों, इस वीडियो में जो है ये गीज़र वर्ल्ड कंपनी का गैस गीज़र है, उसको रिपेयर करने की कोशिश करेंगे। उसके अंदर क्या दिक्कत है हम स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें सिखाएंगे। हम जो है जो भी सिखाते आपके सामने ही रख कर सिखाते हैं, आपसे कोई छुपाते नहीं है, ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो हम उसको पहले चेक करके आपको दिखाएंगे कि उसके अंदर भी क्या क्या दिक्कत है और कैसी आवाज़ आ रही है उसके अंदर से, ताकि आप भी आसानी से उसको घर पर रिपेयर कर सके। तो साथियों, चैनल पर नए हो तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कर देना, ताकि ऐसे आने वाले वीडियो के तमाम नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो साथियों, मैं चलो उसको सेट कर लेता हूँ ताकि आपको दिखा सकूँ कि उसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, लेकिन उससे पहले उसको खोलना पड़ेगा। तो मैं सारे स्क्रू को खोल देता हूँ और गीज़र को ऊपर का जो कवर है उसको अलग कर देता हूँ, ताकि आपको दिखाने में आसानी रहे। ठीक है। तो साथियों, मैंने ऊपर का उसका कवर जो है खोल दिया है और मैंने उसको लगा भी दिया, गैस की पाइप वगैरह जो है पूरा सेट कर लिया है। अब मैं आपको चालू करके दिखा रहा हूँ कि उसके अंदर क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये रिपेयर करना पड़ता है। उसके अंदर से आवाज़ ऐसी आ रही है ना कि आपको उसको रिपेयर करना पड़ेगा। सबसे पहले मैं गैस को ऑन कर देता हूँ और एक टोटी को भी ऑन करता हूँ। तो देख सकते हैं ये चालू हो गया और कैसी आवाज़ आ रही है, और ये नीचे से भी जल रहा है। ये देख सकते हैं ये नीचे से जल रहा है और आवाज़ आ रही है भयंकर। तो अगर आपकी गीज़र के अंदर से भी ऐसी आवाज़ आ रही है तो इस दिक्कत की वजह से आ रही है। ऐसा क्यों हो रहा है ये भी आगे हम समझेंगे। ठीक है साथियों। तो इस तरीके से आवाज़ आपको सुनाई देती होगी आवाज़। ठीक है। तो उसको हम रिपेयर करेंगे और आपको समझाएंगे कि ऐसा क्यों होता है। ये ऊपर से काला काला धुआं भी निकलता है, क्योंकि आग जो जल रही है वो रेड कलर के नहीं, लाल कच्ची आग जल रही है। उसके अंदर से कच्ची आग जो है निकल रही है, इसलिए ऐसी आग दिखाई दे रही है। तो उसको हम रिपेयर करेंगे। साथियों, सबसे पहले हम उसको पूरा बाहर निकाल देते हैं। ये उसको बाहर निकालना पड़ेगा, ये बर्नल जो होता है उसको बाहर निकालना पड़ेगा। तो ये स्क्रू जो हमने खोल दी है और ये वाला भी स्क्रू हमने खोल दिया है। यहाँ पर जो है पूरा टंकी भी बाहर निकलेगी, और इधर से भी एक नट होता है उसको भी खोल दिया है। पूरी टंकी बाहर निकालनी पड़ेगी, तब जाके जो है बर्नल बाहर निकलेगा। तो ये जो है हम टंकी निकाल देते हैं बाहर। तो इस तरीके से ये बर्नल जो है हम बाहर निकाल देंगे। अब उसके अंदर देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। उसके अंदर जो है ये जो सुराख दिख रहा है आपको, उसके अंदर कभी कभी कड़ियाँ जाला कर देती है, कभी जो है वो मक्खी आती है वो घर बना देती है अपना। तो उसकी वजह से वो गैस जो है बाहर की तरफ फेंकता तो है, लेकिन जो है उसके पूरा प्रेशर के साथ अंदर की तरफ नहीं जा रहा है। बाहर जो है मक्खी ने घर कर दिया है, उसकी वजह से वो गैस जो है रोक लेता है। तो उसकी वजह से जो है गैस बाहर की तरफ जलने लगता है। इसकी आवाज़ आ रही है। तो हम इसके ज़रिए सफाई करेंगे। इस तरीके से तार ले लेंगे और सफाई करेंगे। और कभी ठोस भी होता है तो जिसकी वजह से ये तार काम नहीं करता है, तो लोहे का तार लेना पड़ता है। तो इस तरीके से हम पूरी जो है सफाई करेंगे और आपको दिखाएंगे उसके अंदर से कचरा भी जो निकलेगा। तो साथियों, इस तरीके से उसकी अच्छी तरीके से सफाई कर लेनी है। ये जो है हम आपको अभी वीडियो में दिखा नहीं सकते, उसकी सफाई अच्छी तरीके से कर लेंगे और उसको धो भी लेंगे। और फिर उसके बाद जो है ब्लोवर के ज़रिए हवा मार देंगे, ब्लोवर के ज़रिए इस तरीके से हम हवा लगा देंगे और सफाई कर देंगे एकदम अच्छी तरीके से। इस तरीके से सफाई करने के बाद हम उसको फिट करके आपको दिखाएंगे कि अब उसके अंदर से कैसी आग जल रही है, और ये जो प्रॉब्लम थी हमारी सॉल्व हो गई कि नहीं हो गई, कि फिर से भी ऐसी ही आवाज़ आ रही है। तो हम देखेंगे, फिट करने के बाद आपको दिखाएंगे।
तो साथियों ये देख सकते हैं हमने चालू भी कर दिया। ये फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ, हमने ये कनेक्शन वगैरह अच्छी तरीके से कर दिए। टोटी ऑन करेंगे और देखेंगे, ये देख सकते हैं हमने टोटी ऑन कर दी और देख सकते हैं अब कैसी आग जल रही है और नीचे से भी कोई आवाज़ नहीं है और कोई आग भी नहीं जल रही। अच्छी तरीके से जो है वर्क कर रहा है गीज़र। तो इस तरीके से आप भी अपने घर जो है रिपेयर कर सकते हैं आसानी से घर बैठे। ठीक है साथियों, बर्नल में जो है कचरा आ जाने की वजह से ऐसी प्रॉब्लम होती है। तो साथियों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे आने वाले तमाम वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो साथियों चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई टॉपिक के साथ। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।